नानी सर पे पैसे बैलेंस है, इतना प्यार दोनों का। हेलो गाइस, ब्लॉग्स विद अनीता में आपका स्वागत है। और मैं आजकल आई हुई हूँ अपने गांव निसनी गांव। तो मेरे गांव में अभी मतलब हमारे घर में यहाँ पर गांव में मेरे भाई भाभी आ रहे हैं और पहली बार आ रहे हैं। मेरी भतीजी भी पहली बार आ रही हैं और साथ में आ रहे हैं मेरे बच्चे। तो अभी तो मैंने सब काम निपटा दिया है और अभी टाइम हो रहा है 12:30 होने वाले हैं और ये पहुँच गए ऊपर। मेरे बच्चे और मेरे भाई भाभी मेरी भतीजी सब पहुँच गए हैं ऊपर और खाना मैंने तैयार कर लिया है। मैं बहुत एक्साइटेड हूँ कि मेरे भाई भाभी आ रहे हैं, वो भी पहली बार आ रहे हैं मेरे गांव में। और मेरे बच्चे तो आते रहते हैं। तो चलो अब उनका वेलकम करते हैं। मैं यहाँ पर खड़ी हूँ और यहाँ से वो दिख जाएंगे ऊपर से आते हुए। तो मैं यहाँ छत में खड़ी हूँ क्योंकि यहाँ से दिख जाएंगे वो लोग आते हुए। अब आ चुके हैं मेरे बच्चे और मम्मी और मेरे भाई भाभी। तो उनका स्वागत मैं कर रही हूँ, जो हमारे गढ़वाल की पुरानी परंपरा है। जैसे कोई मेहमान आते हैं तो उनका स्वागत उनके सर से दाल, उड़द की दाल और चावल परोसते हैं। तो मैं भी पुराने जो तरीके से अपने भाई भाभी, मम्मी और बच्चों का स्वागत कर रही हूँ। मुझे जो पुरानी परंपराएं हैं उनको संभाल के रखना और उनको अपनाना मुझे बहुत ही पसंद है। तो दिन में खाना वाना खा के रेस्ट किया और अब हो गई रात। तो हम क्या करने वाले हैं? बॉनफायर। और यहाँ देखिए कितनी ठंड लग रही है इसको। नीचे ठंड हो रही है। और यहाँ पर हो रही है लकड़ी इकट्ठी बॉनफायर के लिए। और यहाँ भाई और हस्बैंड जा रहे हैं लकड़ी लेने, हमारे दूसरे वाले घर से लकड़ियाँ लेने जा रहे हैं। चढ़ गया अपने मम्मा की गोदी ये लंगूर। ये कौन लंगूर है भाई? ठंड हो रही है। बॉनफायर करने के बाद हम कर रहे हैं यहाँ पर डांस। तो यहाँ पर चल रहा है गढ़वाली गानों पे बहुत ही जोरदार डांस और सब बहुत एंजॉय कर रहे हैं। बहुत अच्छा लग रहा है इन सबको गांव में आके। मैं भी खाना बना रही हूँ और साथ साथ इन सबको ज्वाइन कर रही हूँ, इन सबके साथ मस्ती कर रही हूँ, डांस कर रही हूँ। तो बहुत ही अच्छा लग रहा है। और यहाँ पर देखिए मम्मी की मस्ती। मम्मी भी गिलास उठा के बहुत मस्ती से डांस कर रही है। तो यहाँ पर देखिए मम्मी का जोरदार डांस। तो फैमिली के साथ देखिए इस तरह से अच्छा टाइम स्पेंड कर सकते हैं। जैसे थोड़ी छुट्टियाँ पड़ती हैं, आप सब मिलिए, आपस में जितना मिलेंगे प्यार बढ़ेगा और साथ साथ मौज मस्ती भी होती है। और यहाँ सब सेल्फी खींचते हुए, जो यहाँ की यादें हैं उनको समेटते हुए।
अंदर चल रहा हूँ मैं पहाड़ हो रहे हैं 9:15 और लगे हुए हम डांस करने पे। अभी हमने खाना भी नहीं खाया और अभी फिर म्यूजिक तैयार है और फिर हम डांस करेंगे अभी। और यहाँ पर डिस्कस हो रहा है कि कल हम कहाँ जाएंगे। पैसे बैलेंस है, इतना प्यार है, इतना प्यार दोनों का। खाली का तो मुझे नहीं पता था इस प्यार के बारे में, अगला नाम भूल जा रहे बार बार। और यहाँ हो रहा है डिनर। अभी टाइम हो रहा है 11:03 और सब अब सो गए हैं, बिस्तर लग चुका है। तो दोस्तों आज बहुत ही मज़ा आया। तो करती हूँ यहाँ पर वीडियो का एंड। वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर कीजिए। मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके जाएं और हाँ बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे कि मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो अब सोने जाते हैं और मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ। तब तक हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और अपना ढेर सारा ख्याल रखें। बाय बाय, टेक केयर।